हेलो एवरीवन, मैं हूं गरिमा भंडारी। योगा तक पर आपका स्वागत है। सर्दियां जैसे जैसे नज़दीक आ रही हैं, सबसे ज़्यादा कॉमन एलिमेंट, सबसे ज़्यादा कॉमन प्रॉब्लम जो हम सब फेस करते हैं वो है कॉमन कोल्ड और फ्लू की। और उसके साथ साथ हमारे को नेसल कंजेशन होता है, चेस्ट कंजेशन होता है और बहुत तरह के साइनस इश्यूज़ और ये सब रिलेटेड होते हैं। तो आज हम करेंगे एक ऐसी प्राणायाम प्रैक्टिस जिसका कि नाम है अनुलोम विलोम। और ट्रेडिशनली अगर आप बिलीव करें तो अनुलोम विलोम की यानी कि ऑल्टरनेट नॉस्ट्रल ब्रीदिंग की जो प्रैक्टिस है वो आपके रेस्पिरेटरी सिस्टम को इतना स्ट्रॉन्ग बना देती है कि शायद आप कभी खुद से ही नहीं कहेंगे कि मुझे कोल्ड कब लास्ट हुआ था। सो लेट्स सी हाउ वी डू द प्रैक्टिस ऑफ अनुलोम विलोम। अनुलोम विलोम बहुत ही सिंपल है। इसको करने के लिए आपको अपने राइट हैंड से अपने राइट थंब को अपने राइट नॉस्ट्रिल में इस तरह से प्लेस करना है सो दैट द एयर पैसेज गेट्स ब्लॉक्ड। और फिर आपको लेफ़्ट साइड के नॉस्ट्रिल से एक डीप इनहेल करना है और अपने लेफ़्ट हैंड को आप इस तरह से अपने नीज़ के ऊपर ध्यान मुद्रा में भी प्लेस कर सकते हैं। सो टेक अ डीप इनहेल। यू कैन ऑल्सो क्लोज योर आइज वाइल डूइंग दिस प्राणायाम। तो इनहेल करें, रिटेन द ब्रेथ इन योर थ्रोट, इन योर चेस्ट फॉर 4 to 5 सेकेंड्स। और एक्सेल करने के लिए आप अपने मिडिल वाले 2 फिंगर्स को इस तरह से अपने लेफ्ट नॉस्ट्रिल के ऊपर प्लेस करेंगे और एक्सेल करेंगे अपने राइट साइड के नॉस्ट्रिल से इस तरह। फिर इसी साइड से, जिस साइड से आपने रिलीज़ किया है अपना एक्सहेलेशन, वहीं से इनहेलेशन को स्टार्ट करेंगे। दोबारा से एक डीप ब्रीदिंग, एक डीप लंबी सांस भरें। रिटेन इट इन योर चेस्ट फॉर 4 to 5 seconds बिफोर यू एक्सेल फ्रॉम द अदर साइड। इस पूरे मोशन में आप महसूस करेंगे कि लार्ज अमाउंट ऑफ ऑक्सीजन रीचिंग डायरेक्टली टू ऑल योर बॉडी पार्ट्स थ्रू योर लंग्स। एंड एट द सेम टाइम एक्सेल के साथ आपका सारा का सारा कार्बन डाइऑक्साइड एंड ऑल्सो द टॉक्सिन्स, एनी टेंशन्स, एनी स्ट्रेस इन योर बॉडी एंड माइंड सब धीरे धीरे रिलीज होता है। सो वंस अगेन inhale from your left nostril और दूसरी साइड से 5 सेकेंड होल्ड करने के बाद एक्सेल करें। अगर आप अनुलोम विलोम की प्रैक्टिस में बिगिनर हैं तो आई सजेस्ट कि आप 5 मिनट से स्टार्ट करें एंड slowly and gradually take it to 20 minutes to 30 minutes also, and gradually see the difference कि आपकी इम्यूनिटी कितनी स्ट्रांग हो जाती है एंड एट द सेम टाइम आपके बॉडी में एक सेंस ऑफ रिलैक्सेशन, एक सेंस ऑफ कामनेस हमेशा रहती है। अगर आपको ये हमारा वीडियो पसंद आया तो इसे थम्स अप दें, इसे लाइक करें और फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ शेयर करें। योगा तक को सब्सक्राइब करना ना भूलें। नमस्ते। YouTube पर योगा तक को सब्सक्राइब करें